आज ना मैं सुबह सुबह उठ के देखता हूँ तो मेरे घर के बाहर एक कुत्ता और एक घोड़ा खड़ा है। अरे अरे भैया प्लीज हमारी मदद कर दो। अरे क्या हुआ टॉमी? अरे भैया हम दोनों को ना हमारे मालिक ने घर से बाहर निकाल दिया है। अरे टॉमी क्यों? अरे भैया मुझे नहीं पता। अरे भैया आप प्लीज हम दोनों को रख लो ना अपने घर पर। मैं तुम्हारे घर की बहुत ज्यादा सुरक्षा करूँगा। और हाँ भैया मैं आपको अपनी पीठ पर बिठाकर सारा शहर घुमा दूंगा। अरे कोई बात नहीं, आ जाओ तुम मेरे घर पर रहना। अगर भाई लोग आपके घर के आसपास भी कोई जानवर है, कुत्ता, बिल्ली, गाय, घोड़ा, तो जरूर से उनकी मदद करें। अगर पालते बने तो आप घर में भी पालें। अगर नहीं पाल सकते तो उनको जरूर से खाना जरूर से दे दें। और कमेंट में जरूर से बताना कि आपके घर कौन सा एनिमल